मॉर्निंग दोस्तों, ये प्लोटर अभी आया हुआ है नागालैंड कोहिमा से। क्या है प्रॉब्लम इसमें अभी चेक करूँगा, तो देखते रहिए ये वीडियो। ये मैंने मशीन को अभी ऑन किया है। इसमें अभी स्पीड है 410 और फोर्स 90। तो अभी इसमें मैं कटिंग चेक करूँगा 20 इंच बाई 1.5। तो देखिए यहाँ से मैंने सेंड किया हो, लेकिन कुछ डिटेक्ट नहीं कर रहा। ये चीज़ मैं अभी चेक करने वाला हूँ। तो ये रहा, इसमें मैंने USB से कटिंग दिया हो लेकिन लिया नहीं। जैसे मैं कॉम केबल सेट किया हो तो ये कॉम से कटिंग ले रहा है। दोबारा देखिए, रिपीट करता हूँ ऊपर। ये देखिए, ये अभी कॉम केबल से चल रहा है। तो अभी USB से क्यों नहीं चल रहा है वो चीज़ मुझे देखना पड़ेगा। देखिए, काफ़ी मशीन में ये प्रॉब्लम आ रहा है अभी नया नया कि USB से कटिंग ले नहीं रहा है। अभी मैंने ये स्लॉट चेंज कर दिया हो, USB वाला सॉकेट। अभी मैं एक बार USB से कटिंग करके चेक करूँगा। तो प्रॉब्लम इसमें भी नहीं है, क्योंकि ये जैसे रिप्लेस किया हो करने के बाद भी सेम वही प्रॉब्लम है। तो मैं अभी मदरबोर्ड रिप्लेस करके देखूँगा। हो सकता है मदरबोर्ड से जो USB कनेक्ट आउट होता है वो फेल हो चुका है। तो ये रहा बोर्ड मशीन का। मैं अभी दूसरा बोर्ड इसमें फिटिंग करूँगा। तो ये रहा मशीन का पहले वाला बोर्ड। अभी जो मैं अभी चेक करने वाला हूँ ये रहा नया बोर्ड। तो अभी मैं एक बार कंप्यूटर से कमांड देकर देखूँगा। ये रहा USB केबल। दोस्तों, एक मुश्किल टाइम आया हुआ है अभी, क्योंकि देखिए ये स्लॉट इस मशीन में कोई डिटेक्ट नहीं कर रहा है। ये वाला मशीन में जहाँ तक मैंने मदरबोर्ड भी रिप्लेस करके देखा हूँ, सेम प्रॉब्लम। कंप्यूटर से जब मैं कमांड देता हूँ वो नहीं ले पा रहा है, लेकिन सेम जब मेरा मशीन में आता है तो देखिए यहाँ से कितना बढ़िया से ये अपना काम कर रहा है। देखिए, तो मुझे अभी ये स्टडी करना पड़ेगा कि क्या कारण से हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर आपका नया मदरबोर्ड है, सब कुछ नया है, सिर्फ USB स्लॉट भी नया है, वो भी लेकिन डिटेक्ट नहीं कर रहा है। चलिए अभी देखता हूँ क्या है कारण। फाइनली मैंने ये प्रॉब्लम सॉल्व किया हुआ। अभी ये केबल का इशू था जो मदरबोर्ड में फिटिंग होके रखा है। तो केबल की वजह से ये USB आउट हो चुका है। ये देखिए अभी। तो फाइनली मैं अभी एक बार इसमें कटिंग चेक करूँगा। नॉर्मल प्लेन कटिंग, कोई ब्लेड होल्डर वगैरह नहीं रहेगा, सिर्फ मूवमेंट चेक करूँगा। ये देखिए, अभी मूव हो रहा है। ये देखिए, अभी USB केबल लगा हुआ है। तो ये USB से कटिंग नहीं होने का रीज़न था, अंदर में केबल था, केबल शॉर्ट हो गया था। तो शॉर्ट होने की वजह से ये प्रॉब्लम हुआ था। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। फिर नेक्स्ट वीडियो अपलोड करता हूँ। अब तब तक इस वीडियो को देखिए।